हेलो फ्रेंड, हिमांचल ज्ञान भंडार में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड, आज हम जिस नोटिफिकेशन के बारे में बात करेंगे वो नोटिफिकेशन है पोस्ट कोड 817 जूनियर ऑफिस असिस्टेंट को लेके। तो जैसे कि आप सबको पता है, इसके टाइपिंग टेस्ट हो रहे थे, लेकिन केस इसमें लग गया। उस कारण हाई कोर्ट द्वारा इसमें स्टे लगा दिया गया। सो दैट्स वाई कुछ कैंडिडेट के अभी तक टाइपिंग टेस्ट नहीं हुए हैं। तो उसी को लेके आज ये नोटिफिकेशन HPSSC द्वारा जारी की गई है। तो यहाँ पर जो केस हाई कोर्ट में गया था, उसकी टोटल जितनी भी हेयरिंग होनी थी वो सभी हो चुकी है और फाइनल डिसीजन भी हो चुका है। सो अब न्यू नोटिफिकेशन आज HPSSC द्वारा जारी की गई है कि जिन कैंडिडेट के, जैसे कि 27 अगस्त 2021 को जो कैंडिडेट का टाइपिंग टेस्ट होने थे, जिन भी कैंडिडेट के, वो उनमें स्टे लग गया था, लेकिन अब इसकी न्यू डेट जारी की गई है। सो जिन भी कैंडिडेट के टाइपिंग टेस्ट रुक गए थे, उनकी अब फिर से टाइपिंग टेस्ट होंगे और उसकी डेट यहाँ पर लिखी हुई है। तो जैसे कि जिन कैंडिडेट का 27 अगस्त को होना था, उनका अब 1 फरवरी को होगा। जिनका 28 अगस्त को होना था, उनका 2 फरवरी को होगा। जिनका 31 अगस्त को था, उनका अब 3 फरवरी को। जिनका 1 सितंबर को था, उनका अब 4 फरवरी को। तो इस तरह से यहाँ पर डेट मेंशन की हुई है। यहाँ पर ये बताया गया है, जैसे कि पहले शेड्यूल बनाया गया था कि 27 अगस्त को इन रोल नंबर के टाइपिंग टेस्ट है, तो अब उनका 1 को होगा। जिनका 28 को बनाया गया था, उनका 2 को। तो इस तरह से यहाँ पर डेट मेंशन की हुई है। 24 फरवरी तक ये आपका टाइपिंग टेस्ट चलेगा। तो ये थी आज की नोटिफिकेशन।